ये देखो जी, ये मक्खी चीनी नस्ल का बकरा है हमारे पास और इसका रेट है 60,000 रुपये। खीरा पट्ठा है। खीरा पट्ठा है और अभी इसने और ऊपर जाना है और बहुत प्यारी चीज़ है, बहुत प्यारा रंग है, बहुत प्यारा मुंह है और माशाल्लाह शेर है। ये कान देख लें, इसकी ये कलगी देख लें, क्या बात है माशाल्लाह। अभी इसने बढ़ना है ज़बरदस्त। ये जोड़ा है हमारे पास, इसकी मादी अभी दूसरे फार्म पे पड़ी हुई है, तो ले आएंगे इंशाल्लाह, फिर आप भाइयों को दिखाएंगे। ये तो ये अभी खीरा है, अभी ये 4 महीने का है, लेकिन इसका रेट 60,000 है। इसका रेट 57,000 रुपये लग गया है, लेकिन हम 60,000 रुपये का ये दे देंगे जो भाई भी आएंगे। ये इसके अलावा ये राजनपुरी खड़े हुए हैं हमारे पास, जिस भाई को भी शौक़ हो, जो भाई भी लेने वाले हों। पट्ठे हैं, तैयार पट्ठे हैं, ये भाई वालों को जायज़ रेट पे मिल जाएंगे। ये और ये देखें इसका ये इसका कद है और ये अभी ये बहुत प्यारी चीज़ है। ये जो भाई भी रब्ता करेंगे इंशाल्लाह हम देंगे।